बिहार की सड़कें बहुत टूट रही हैं, कुछ करना पड़ेगा। जी सर, हम जल्दी ही रोड रिपेयर टीम को बुला लेते हैं। हाँ बुलाओ और रोड्स पर स्टिचेस लगवा दो इस बार। जी सर। अभी तक तो आप लोगों ने ये सुना होगा कि कपड़ा फटा है तो उसमें टाका लगाया जाता है, लेकिन बिहार एक नंबर ऊपर चल रहा है। बिहार में एक ब्रिज बीच से फट गया है तो वहाँ के नेताओं ने दिमाग लगाया कि नया बनाने से अच्छा चलिए उसमें टाका लगा देते हैं। देख सकते हो स्क्रीन पर साफ तौर पे कि वहाँ पर सरिये का टाका लगाया जा रहा है, मतलब ब्रिज